हे एवरीवन, दिस इज़ प्रिया। वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो खुद मैंने पहले कभी नहीं बनाई थी। मेरे पास पाव थे और मैं सोच रही थी कि मैं पाव से क्या बनाऊँ सुबह के नाश्ते में। तो इसलिए एक रेसिपी मेरे मन में आई, जस्ट ऐसे ही सोचा, तो इसलिए मैंने सोचा चलो बना दूँ। और उसी के साथ साथ मैंने शूट भी कर ली इस रेसिपी को, ये सोचकर कि अगर ये रेसिपी ठीक नहीं बनी तो ये वीडियो बनाकर डिलीट कर दूँगी, लेकिन अगर अच्छी बनी तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। इसलिए मैं ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मेरे पास बोनलेस चिकन है। इस बोनलेस चिकन को मैंने एक बर्तन में ले लिया है और उसमें हम डालेंगे पानी। अब ये चिकन जो है अराउंड 250 ग्राम्स चिकन है, बोनलेस चिकन। इसमें मैं उतना ही पानी डालूँगी जितने के ये चिकन को कवर कर ले। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और हमें चिकन को अब कुक करना है, बॉईल करना है चिकन को। तो मैं अब चिकन को गैस पर रख रही हूँ और इसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तब तक हम इसका एक मिक्सचर रेडी करते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम लेंगे चॉप्ड कैरेट्स, यानी कि बारीक चॉप किए हुए गाजर, बारीक चॉप किए हुए मशरूम्स, बारीक चॉप किए हुए शिमला मिर्च और बारीक चॉप किए हुए प्याज। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारा जो वॉक है वो गरम करने को रख लेंगे। उसके बाद उसमें डालेंगे ऑयल और गैस के फ्लेम को बहुत ही स्लो रखते हुए हमें इसमें ऐड करना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। और जिंजर गार्लिक पेस्ट को उसमें से अच्छे से खुशबू आने तक फ्राई करना है। लेकिन गाइस, याद रखिएगा कि गैस के फ्लेम को बहुत ही स्लो रखना है जब आप जिंजर गार्लिक पेस्ट डायरेक्टली ऑयल में डालें, नहीं तो आपको चोट लग सकती है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे मशरूम्स और मशरूम्स को थोड़ा सा स्टर फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कैरेट्स, यानी कि गाजर को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए। अब हमारे कैरेट्स अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं तो हम इसमें डालेंगे प्याज और उसी के साथ साथ शिमला मिर्च। और प्याज और शिमला मिर्च को हमें सॉफ्ट नहीं करना है, इसलिए इसे कुछ सेकंड्स के लिए बस ऐसे ही स्टर फ्राई करेंगे, बस कुछ ही सेकंड्स के लिए। और उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, क्योंकि हमें शिमला मिर्च और प्याज को कच्चा ही रखना था। अब यहाँ पर हमारा चिकन भी पक गया है, उसका पानी भी सुखा दिया है मैंने। तो ये आप देख रहे हो ना गाइस, यही मेरा एक ट्विस्ट है इस रेसिपी में कि ये जो जाली आप देख रहे हो जिस पर हम रोटियां भी सेकते हैं फुलाने के लिए, तो इस जाली को मैंने गैस फ्लेम पर रख दिया है और इस पर हम डालेंगे हमारे जितने भी चिकन के जो चंक्स थे वो इस पर रख देंगे। अब यहाँ पर मेरा इंटेंशन ये है कि मैं इन चिकन के पीसेस को एक स्मोकी फ्लेवर देना चाहती हूँ। जैसे कि हम लोग जो बाहर खाते हैं शावरमा, आप खाते ही होंगे शावरमा जो हमें मिलता है बाहर, तो उसी का जो टेस्ट है वो थोड़ा बहुत मैं इसमें लाना चाहती थी। इसलिए मुझे ये एक आइडिया आया कि मैं इसे एक स्मोकी फ्लेवर दूँ इन चिकन को। तो इसलिए मैं इस तरह से इन चिकन को एक स्मोकी फ्लेवर दे रही हूँ। आपको संभल कर गैस के फ्लेम पर इन्हें थोड़ा सा ये करना पड़ेगा, रखना पड़ेगा ताकि ये जल न जाए। तो अब दूसरे साइड भी मैं टर्न करके इन्हें स्मोकी फ्लेवर दे रही हूँ। ये ज़्यादा देर तक आपको नहीं रखना है। अब हमारे चिकन भी स्मोक्ड होके रेडी है, तो हम अब हमारा मिक्सचर रेडी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है, उसमें मैं डालूँगी 2 टेबलस्पून भर के मेयोनीज़। उसके बाद हम डालेंगे 1 टेबलस्पून टमाटो केचप, 1 टीस्पून रेड चिली सॉस, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर और हमारे जितने भी फ्राई किए हुए वेजीज थे वो इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें हम डालेंगे ये एक पिज़्ज़ा मिक्स पाउडर मेरे पास था मैजिक्स का। ये क्योंकि मेरे पास था इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो नो प्रॉब्लम, आप स्किप कर सकते हो, वैसे भी ये टेस्टी लगेगा इसके बिना भी, बट मेरे पास था इसलिए मैंने इसे यूज़ कर लिया है। तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारे चिकन जो स्मोक किए हुए थे, उन्हें मैंने श्रेड करके ले लिया है इस तरह से। तो ये हमारे श्रेडेड चिकन भी इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गाइस, अगर आपको इस प्रोसेस के वक्त ज़रा भी ऐसे लगे कि ये ज़रा ड्राई हो रहा है तो आप इसमें और मेयोनीज़ डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे चीज़ स्प्रेड। यहाँ पर मैंने 2 टीस्पून भर के चीज़ स्प्रेड इसमें डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और उसके साथ हम डालेंगे सॉल्ट यानी कि नमक स्वाद अनुसार, और फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये है पाव। अगर आपके पास पाव ना हो तो आप ये सेम प्रोसेस ब्रेड के साथ भी कर सकते हैं, बट मेरे पास पाव थे इसलिए मैं ये पाव यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि पाव के साथ ये थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है, ब्रेड से बेटर लगता है। तो आप अगर ये रेसिपी पाव में ट्राई करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो यहाँ पर मैंने पाव लिया है और इसमें ये मिक्सचर डाल रही हूँ। और अब हम ये जो पाव है इसे हमारा जो ग्रिलर टोस्टर है उसमें डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा बटर डालेंगे। इससे क्या होगा कि जब ये ग्रिल होगा, टोस्ट होगा, तो ये ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो अब हमारा ये जो सैंडविच है वो रेडी है। तो गाइस, ये जो है ये मैंने मेरे लिए बनाया है। अब मैं जो दूसरा बनाऊंगी, ये आप देख पा रहे हो यहाँ पर मैंने पाव में मिक्सचर डालने के बाद इस पर बहुत सारा चीज़ ग्रेट किया है। तो ये मैं बना रही हूँ अपने बच्चों के लिए, क्योंकि मैं चीज़ नहीं खाती, ज़्यादातर नहीं खाती, मैं अवॉइड करती हूँ। तो मेरे बच्चों को तो चीज़ बहुत पसंद है। ऑब्वियसली सारे बच्चों को चीज़ बहुत पसंद है, सभी को पसंद है, बट सबकी अपनी अपनी चॉइस है। तो यहाँ पर बच्चों के लिए मैंने बहुत सारा चीज़ ग्रेट करके डाला है और ऊपर से बटर डाल दिया और इसे टोस्ट कर लिया है, ग्रिल कर लिया है। तो ये भी रेडी है। तो गाइज़, आप देख पा रहे हो, आप जब शावरमा खाते हो तो यही मिक्सचर आपको ऐसे ही दिखाई देता है अंदर। तो वही एक ट्राई किया मैंने ये रेसिपी और सक्सेसफुल रही ये रेसिपी। बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी। तो आप भी ट्राई कीजिएगा एंड आई एम श्योर आपको ज़रूर पसंद आएगी मेरी ये रेसिपी। तो क्योंकि मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आई, तो आई होप आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आपने ये ट्राई करने के बाद अगर आपको पसंद आई मेरी रेसिपी तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिससे मैं मोटिवेट होंगी और अच्छे रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि मैं कुछ नया ट्राई करना चाहती हूँ और आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो गाइस, मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय, कीप स्माइलिंग एंड बी हैप्पी ऑलवेज। बाय गाइस।